राम राम भाई साਰਿਆਂ ने। भाई बहुत से बाण भैया की शिकायत तो है कि हमारे घर के अंदर जैसे गटर है, गटर टक टक बोल रही है, खिड़की दरवाजे टक टक बोल रहे हैं, जैसे कोई व्हीकल है वगैरह है, बाइक है, वो टक टक की आवाजें कर रही हैं। तो कोई ऐसी बात नहीं है भाई, ये एक नकारात्मक ऊर्जा है ना, उससे कारण हो जाता है। फालतू चक्कर में पड़ने की जरूरत नहीं है। उसमें कुछ तो स्वयं की हमारी गलतियां भी होती हैं। गलतियों के कारण ये ऐसा होता है। हमने चेक करना चाहिए अपने घर के अंदर। पहले हमारे बड़े बूढ़े रखे थे कोड़ी, छोटी छोटी कोड़ी होया करती सफेद कलर की। आप घर में चेक करना, अगर किसी के घर में ये शिकायत हो तो चेक करना है। अगर कोड़ी हो तो कोड़ी काली नहीं होनी चाहिए, टूटी फूटी नहीं होनी चाहिए। अगर ऐसी बात है तो उसको तुरंत बाहर निकाल कर फेंक दो। दूसरी बात, घर के अंदर जो घड़ी होती है, दीवार घड़ी हुई या हाथ की घड़ी हुई, ये बंद नहीं होनी चाहिए भाई। या तो उसको रिपेयर करवाओ, चालू करवाओ, या उसको बाहर फेंक दो। टूटा हुआ शीशा नहीं होना चाहिए भाई घर के अंदर। ये मुख्य कारण होते हैं इन चीजों की। ये नकारात्मक ऊर्जा को अपनी तरफ खींचती है, फिर घर में परेशानी होने लग जाती है। पहले तो ये ऐसे होगा, उसके बाद में भाई और परेशानी आने लग जाएंगी। भाई बरकत नहीं हो रही हमारा घर में, पता नहीं कमा कमा छक लिया था पैसा ही कोई नहीं डटता, ये कारण होते हैं। और फालतू चक्राम पड़ने की जरूरत ना आ जाए। किसी के पास जाओगे, भाई थोड़ा फलाना चीज करवा दी, थोड़ा लकड़ा करवा दिया, डरानी भी तो बहुत बड़े बड़े बैठे से ने। ऐसा कुछ नहीं है, होती हैं चीजें, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि भाई जरा सी भी कोई बात समस्या हो जाए तो ये कुछ करवा दिया तभी होगा, ऐसे नहीं होगा ना। ये हमारी खुद ही गलतियां होती है। फिर भाई एक जैसे हम पशुओं का बाड़ा बनाते हैं, घेर बना दिया हमने पशुओं का, या कोई और चीज बना दी। एक आधा तो ऐसा भी है कि जैसे मकान ही नया बना दिया, क्या करेगा, चमड़े का जूता खूसड़ा जो बोलते हैं गांव में, उसको उल्टा लटका देगा सामने। वो बहुत गलत है भाई। वो सोचता ही है कि नजर नहीं लगेगी, लेकिन वो बहुत ही गलत है। वो भी नकारात्मक ऊर्जा को अपनी तरफ खींचता है। ऐसा नहीं करना चाहिए। तो हम ये छोटी छोटी बातें हैं, इनका ध्यान रखेंगे। अगर किसी के घर में ये समस्या हो तो वो चेक करना अपने घर के अंदर। या तो दीवार घड़ी या हाथ के बांधने वाली घड़ी बंद पड़ी पाएगी खराब, या कोड़ी पाएंगी। कोड़ी हो तो उनको चेक करना है भाई। काली कोड़ी हो, टूटी फूटी कोड़ी हो, उसको निकाल के बाहर फेंक दो, घर पे मत रखो। ठीक है। तो ये छोटी छोटी गलतियां हैं, इनमें हम सुधार करेंगे तो ये समस्या अपने आप ठीक हो जाएगी, कोई ऐसी बात नहीं है। पूरे मकान में भाई एक बार गंगा जल का छिट्टा दे दो। अगर किसी घर में दिक्कत है तो वो बाहर निकाल दो, गंगा जल का छिट्टा देगी। 7 हरी मिर्च और 1 नींबू मेन गेट के ऊपर बांध दोगे, ये सारी समस्या खत्म हो जाएगी। तो ये छोटी सी बात थी भाई, और फालतू चक्राम पड़ने की जरूरत नहीं है। झाड़ू है, झाड़ू को कभी भी उल्टा नहीं रखना चाहिए भाई। खड़ा झाड़ू नहीं रखना चाहिए, छुपा के साइड में रखो। जो झाड़ू हम यूज करते हैं, बाद में क्या होता है, ये माता बहने की झाड़ू कंडेम हो गई और लिया हो, उसको उठा के भगा देंगे, गांव में कुर्डी भगा दी उठा के। ऐसा नहीं करना चाहिए। पानी पात में प्रवाहित कर दो, या किसी वृक्ष के नीचे रखा हो, ऐसे नहीं भगानी चाहिए। उससे भी दिक्कत और समस्या आती है। अपनी झाड़ू किसी को यूज करने के लिए, कोई आस गांव में ऐसा होता है, पड़ोस में भी कोई ले को झाड़ू दी, दूसरे के मकान के अंदर झाड़ू कभी नहीं लगवाने के लिए देनी चाहिए। ना ही दूसरे से झाड़ू लेकर अपने घर के अंदर या प्लॉट के अंदर कहीं भी लगानी चाहिए। उससे भी नकारात्मक ऊर्जा घर के अंदर प्रवेश होती है। ये छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो कोई समस्या नहीं आएगी किसी भी प्रकार की। घर में सुख शांति बनी रहेगी। तो इस बात का आपने ध्यान रखना है। ठीक है दोस्तों। और कभी भाई जाओ, जैसे सोमवार के दिन चले गए शिव मंदिर में, जल चढ़ा दिया शिवलिंग पे,
कुछ थोड़ा सा जल चढ़ा हुआ जल ले आओ भाई, सबसे बढ़िया बात है। और उसका छिट्टा अपने मकान के दरवाजे पे, खिड़कियां पे सारे का दे दो। कोई रोग दोष संकट समस्या नहीं रहेगी, घर में सब भाग जाएगी। किसी से कुछ पूछने की जरूरत नहीं। तो ठीक है भाई, मायूस होने की जरूरत नहीं है। बस ये छोटी छोटी गलतियां हैं, इनमें अपने ध्यान दो। अगर कोई कमी नजर आओ तो उसे तुरंत बाहर करो घर से, अपना मौज लो। स्वस्थ रहो, मस्त रहो, यही दुआ करते हैं हम इस मालिक से। ठीक है, राम राम दोस्तों।